सागर जिले के मालथौन से शर्मसार करने वाली तस्वीरें सामने आई है, जहां बारिश की वजह से ग्रामीणों को तिरपाल के सहारे एक व्यक्ति का दाह संस्कार करना पड़ा। होटल द ग्रैंड पैलेस, लग्जरी डिलक्स रूम, स्वीट रूम, डोरमेट्री हॉल, कॉन्फ्रेंस हॉल, सीसीटीवी से सुरक्षित कैंपस, विशाल पार्किंग एरिया, प्योर वेज फैमिली रेस्टोरेंट। खुरई विधानसभा में आने वाला गडौली गांव के मुक्तिधाम में टीन शेड नहीं होने की वजह से लोगों को परेशानी उठानी पड़ रही है। तस्वीरें सोचने पर मजबूर करती है कि सरकार विकास के कितने ही दावे करे, लेकिन हकीकत यह है कि आज भी कई गांव मूलभूत सुविधाओं को तरस रहे हैं। यहाँ तक कि कई गांवों में शमशान घाट तक नहीं बने हुए हैं। इस गांव में बरसात के दौरान किसी की मौत हो जाए तो परिजन व ग्रामीणों के लिए परेशानी आ खड़ी होती है। बारिश के मौसम में मौत के गम से ज्यादा ग्रामीणों को मृतक के अंतिम संस्कार करने की चिंता सताने लगती है, क्योंकि मुक्तिधाम में छाया की व्यवस्था नहीं है। टीन शेड की व्यवस्था नहीं होने से खुले में ही अंत्येष्टि करनी पड़ती है। सबसे ज्यादा परेशानी बारिश के मौसम में होती है। कई बार अंत्येष्टि स्थल पर तिरपाल लगाकर काम निकालना पड़ता है। यहाँ यह समस्या लंबे समय से है। जनपद पंचायत मालथौन के ग्राम पंचायत गडौली में झमाझम बारिश के बीच में गांव के एक व्यक्ति की मृत्यु हो गई और उसे इसी तेज बारिश के बीच में दाह संस्कार के लिए ले जाया गया और फिर तिरपाल के सहारे उस व्यक्ति का दाह संस्कार किया गया। इस गांव में मुक्तिधाम नहीं है और जिससे लोगों ने तिरपाल के सहारे इकट्ठा होकर दाह संस्कार करने को लोग मजबूर हैं। ऐसे में बारिश का समय है और बरसात के चलते अगर किसी व्यक्ति की अचानक मृत्यु होती है तो उसे इसी तरह दाह संस्कार करने पर ग्रामवासी बरसात के मौसम में परेशानी का सामना करते हैं। यहाँ पर मुक्तिधाम नहीं है, जिससे पूरा गाँव इस परेशानी से जूझ रहा है। होटल द ग्रैंड पैलेस, लग्जरी डिलक्स रूम, स्वीट रूम, डोरमेट्री हॉल, कॉन्फ्रेंस हॉल, सीसीटीवी से सुरक्षित कैंपस, विशाल पार्किंग एरिया, प्योर वेज फैमिली रेस्टोरेंट। स्थान भोपाल रोड, सागर। बुकिंग के लिए संपर्क करें